5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट नेचर। नंबर 1, घोड़ा खड़ा होकर और खरगोश आंखें खोलकर सोता है। नंबर 2, यदि कोई व्यक्ति जीवन भर दाढ़ी नहीं बनवाता तो उसकी दाढ़ी की लंबाई 13 फीट तक हो सकती है। नंबर 3, आपको जानकर बेहद ही हैरानी होगी कि आइसलैंड में कुत्ता पालना कानूनी अपराध होता है। नंबर 4, भारत में सबसे पहले सूर्य उदय अरुणाचल प्रदेश में होता है। नंबर 5, दोस्तों क्या आपको पता है कि मधुमक्खी के शरीर पर 5 आंखें होती है? अगर आपको यह बात पता है तो कमेंट में जरूर बताइए और फैक्ट्स अच्छी लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब करते हुए जाइए।